अरमान जी, आपसे एक बात कहना था जी हमको। आप जो ये आजकल कॉल या मैसेज से बात नहीं कर रहे हो, क्या हो गया है आपको? आजकल बहुत ज़्यादा ही बिजी रह रहे हो कुछ आप? क्या टाइम नहीं मिल रहा है मेरे लिए? पहले तो आप परेशान करके रखते थे हमेशा, और अब है कि टाइम ही नहीं मिलता आपको। पता है आपको कितना मिस कर रहे हैं हम सुबह से। आई मिस यू बहुत सारा जी। आपसे बहुत लड़ाई करने का मन